ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹਰ ਗਤੀਵਿਧੀ, ਸੱਤਾ ਅਤੇ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਹਰ ਖਬਰ ਵਾਸਤੇ ਹੁਣੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਅਖੰਡ ਬਾਣੀ ਤੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨਸ ਵਾਸਤੇ ਬੈਲ ਨੂੰ ਰਿੰਗ ਕਰੋ। ਦੇਖੋ ਆਖਿਰ ਕਿਉਂ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਪਾਈਆਂ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਅਤੇ ਮੋਦੀ ਦੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਨੂੰ ਲਾਣਤਾਂ। ਨਿਯਮ ਕੀ ਵੀ ਕੋਈ ਸੀਮਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਇਹ ਤਾਂ ਅਨਲਿਮਿਟਿਡ ਕਰ ਦਿਆ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਹਜ਼ਾਰ ਗੁਣਾ ਬੜਾ ਦਿਆ ਸਾਹਿਬ, 1000 ਗੁਣਾ ਪਗਾਰ ਤੋਂ ਬਟਵਾ ਦੋ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੇ, ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੋਟਰ ਵਹੀਕਲ ਬਿੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਅਜਿਹਾ ਕਾਰਨਾਮਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੋਸ਼ ਉੱਡ ਗਏ ਨੇ। ਹੁਣ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਨਿਯਮ ਤੋੜਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮੋਟੇ ਮੋਟੇ ਚਲਾਨ ਭੋਗਣੇ ਪੈ ਸਕਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਬਾਹਰ ਦੀਆਂ ਸਟੇਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੋਗਣੇ ਪੈ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ 25,000 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 60,000 ਤੱਕ ਦੇ ਚਲਾਨ ਕੱਟ ਕੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੜਾ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਦੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਬਹੁਤ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਗੁੱਸਾ ਵੀ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਕਿਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਫੂਕ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਕਿਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਹੀ ਫੜ ਕੇ ਕੁੱਟ ਦਿੱਤੇ। ਪਰ ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਡਰਾਈਵਰ ਜੋ ਦਿਨ ਰਾਤ ਗੱਡੀ ਚਲਾ ਕੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਉਸਦੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ 25,000 ਜਾਂ 30,000 ਦਾ 40,000 ਦਾ ਚਲਾਨ ਕੱਟ ਕੇ ਫੜਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਭੁਗਤੇਗਾ? ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਅਜਿਹੀਆਂ ਮਾਰੂ ਨੀਤੀਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇੱਕ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਨੌਜਵਾਨ ਜੋ ਡਰਾਈਵਰ ਹੈ, ਉਸਨੇ ਦੇਖੋ ਕੀ ਕੁਛ ਕਿਹਾ ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਵਿਖਾਇਆ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ। ਜੈ ਹਿੰਦ ਮੇਰੇ ਸਭੀ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਓ, ਭਾਈਓ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਭੀ ਡਰਾਈਵਰ ਭਾਈ, ਭਾਰਤ ਕੇ ਜਹਾਂ ਪਰ ਵੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਗਰੁੱਪ ਮੈਂ ਵੀ ਹੈ, ਵੋ ਚਾਹੇ ਬੱਸ ਡਰਾਈਵਰ ਹੈ, ਟੈਕਸੀ ਡਰਾਈਵਰ ਹੈ, ਯਾ ਜੋ ਵੀ ਡਰਾਈਵਰੀ ਕਾ ਕਾਮ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਕਿਸੀ ਕੋਠੀ ਮੇ ਗਾਡੀ ਚਲਾਤੇ ਹੈ, ਟਰੱਕ ਚਲਾਤੇ ਹੈ, ਜੋ ਵੀ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਸਭੀ ਭਾਈਓ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਰਾਮ ਰਾਮ। ਮੈਂ ਰਾਜੀਵ ਯਾਦਵ ਭਾਈ, ਇੱਕ ਨਈ ਵੀਡੀਓ ਕੇ ਸਾਥ। ਦੇਖੋ ਭਾਈਓ, 2019 ਸਤੰਬਰ ਤੇ ਇਹ ਜੋ ਆਪਣਾ ਨਿਆ ਵਹੀਕਲ ਐਕਟ ਲਾਗੂ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਮਾਨਨੀਯ ਸ਼੍ਰੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਜੀ ਤਾਂ ਵੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਸਰ ਜੀ, ਕਮ ਤੋਂ ਕਮ ਕੁਛ ਤੋਂ ਰਹਿਮ ਕਰੋ ਡਰਾਈਵਰਾਂ ਪਰ। ਸਰ ਇੱਕ ਬਾਤ ਤਾਂ ਉਹ ਜੋ 24 ਘੰਟੇ ਦਿਨ ਮੈਂ ਰਾਤ ਮੈਂ ਗਾਡੀ ਚਲਾਏਗਾ, ਉਹ ਕਈ ਨਾ ਕਈ ਤੋਂ ਗਲਤੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕਰੇਗਾ ਜੀ। ਔਰ ਭਾਈ ਜੀ ਜਬ ਗਲਤੀ ਕਰੇਗਾ ਤੋ 25,000 ਕੇ ਚਲਾਨ ਕੱਟੇਂਗੇ ਮਾਲਿਕ। ਆਪ ਯੇ ਦੇਖੋ, ਆਪਕੇ ਦੇਸ਼ ਮੈਂ ਬੇਰੋਜ਼ਗਾਰੀ ਕਿਤਨੀ ਹੈ? ਇੱਕ ਪੜ੍ਹਾ ਲਿਖਾ ਯੁਵਾ ਦੇਸ਼ ਮੈਂ ਡਰਾਈਵਰੀ ਕਰ ਰਹਾ ਹੈ। ਸਰ ਪਹਿਲੇ ਅਨਪੜ੍ਹ ਕਰਤੇ ਤੇ, ਆਪਕੇ ਰਾਜ ਸੇ ਪਹਿਲੇ, ਆਪਕੀ ਸਰਕਾਰ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਅਨਪੜ੍ਹ ਡਰਾਈਵਰੀ ਕਰਤੇ ਤੇ, ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਤੋ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਕਰਤੇ ਤੇ। ਸਰ ਮਾਰਕੀਟ ਕਾ ਹਾਲ ਇਤਨਾ ਬੁਰਾ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਟ੍ਰਾਂਸਪੋਰਟ ਵਾਲਾ ਬੈਠ ਕੇ ਦੇਖਤਾ ਥਾ ਕਿ ਕੋਈ ਗਾਡੀ ਵਾਲਾ ਆਏ। ਆਜ ਕੱਲ ਆਪਕੇ GST ਔਰ ਨੋਟਬੰਦੀ ਕੀ ਵਜਹ ਤੇ ਦੇਸ਼ ਕੀ ਸਾਰੀ ਤੋਂ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ ਸਾਹਿਬ। ਅਬ ਟ੍ਰਾਂਸਪੋਰਟ ਮੈਂ ਬੈਠ ਕੇ ਡਰਾਈਵਰ ਦੇਖਤੇ ਕਿ ਕੋਈ ਭਾੜਾ ਆਏ। ਸਰ ਜੀ, ਮਤਲਬ ਆਪਕੀ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਆਮ ਨਾਗਰਿਕ ਹੂੰ, ਇੱਕ ਆਮ ਨਾਗਰਿਕ ਹੋਣੇ ਕੋ ਔਰ ਇੱਕ ਯੁਵਾ ਹੋਣੇ ਕੇ ਨਾਤੇ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਕੇ ਮਾਨਨੀਯ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਜੋ ਟ੍ਰਾਂਸਪੋਰਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹੈ ਸ਼੍ਰੀ ਨਿਤਿਨ ਗਡਕਰੀ ਜੀ, ਜੋ ਨਾਗਪੁਰ ਤੇ ਸਾਂਸਦ ਹੈ, ਮੈਂ ਵੀ ਪ੍ਰਜੈਂਟ ਮੈਂ ਨਾਗਪੁਰ ਮੈਂ ਹੀ ਬੈਠਾ ਹੂੰ। ਸਰ ਆਪ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੋ ਕਿ ਆਪਕੀ ਸਰਕਾਰ ਆਉਣੇ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਨਾ ਟ੍ਰਾਂਸਪੋਰਟ ਵਾਲੇ ਦੇਖਤੇ ਥੇ ਕਿ ਕੋਈ ਗਾਡੀ ਵਾਲਾ ਆਏ, ਭਾੜਾ ਰੱਖਾ ਹੈ। ਸਰ ਆਜ ਭਾੜੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਤੇ, ਆਜ ਤੇ 5 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਬੈਂਗਲੋਰ ਤੇ 17 ਫੁੱਟੀ ਕੈਂਟਰ ਕਾ ਭਾੜਾ ਦਿੱਲੀ ਕਾ 36,000 ਮੈਂ ਲੈ ਗਿਆ ਥਾ ਸਾਹਿਬ। ਆਜ ਆਪਕੀ ਸਰਕਾਰ ਕੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਮੈਂ ਨਾ 15 ਦਿਨ ਗਾਡੀ ਖੜੀ ਹੋਣੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਭਾੜਾ 28,000 ਕਾ ਅਲਵਰ ਕਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਡਰਾਈਵਰ। ਮਾਲਿਕ ਕੁਛ ਤੋਂ ਰਹਿਮ ਕਰੋ, ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਇਨਕੀ ਗਾਡੀਆਂ ਕੀ ਕਿਸ਼ਤਾਂ ਮਾਲਕੋਂ ਤਾਂ ਨਿਕਾਲਣਾ ਭਾਰੀ ਪੜ ਰਹੀ ਹੈ ਬਾਬੂ ਜੀ। ਉੱਪਰ ਤਾਂ ਆਪ ਨੇ ਇਹ 19 ਵਹੀਕਲ ਐਕਟ ਲਗਾ ਦਿਆ ਸਰ, 25-25, 60-60 ਹਜ਼ਾਰ ਕੇ ਚਲਾਨ ਕੱਢੇਂਗੇ, ਮਾਲਿਕ ਕੈਸੇ ਕਰੇਂਗੇ? ਲੋਕੋਂ ਪਰ ਕਿਸ਼ਤ ਕੀ ਗਾਡੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਗਾਡੀਆਂ ਕਿਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਰਹੀ। ਪਲੱਸ
ड्राइवरों की तनख्वाह नहीं निकल रही साहब। जिस देश में ये नियम लागू है ना, उस देश की पहले सड़कें देखो, वहाँ के नियम देखो, कायदा कानून देखो। सर वहाँ पे 200 किलोमीटर तक ज़्यादा कोई ड्राइवर गाड़ी नहीं चलाता है। मालिक यहाँ 600 किलोमीटर गाड़ी चला के लाया हूँ, हैदराबाद से एमपी में आ गया, सिवनी डिस्ट्रिक्ट सिवनी पड़ता है एमपी में। 600 किलोमीटर साहब एक दिन में जो ड्राइवर गाड़ी चलाएगा वो बाबूजी कहीं ना कहीं तो गलती करेगा ही। मैं आपको दिखाता हूँ साथियों, मेरा 3 महीने के लिए सस्पेंड लाइसेंस कर दिया साहब। 3 महीने बाद जैसे तैसे हाथ पैर जोड़ के नौकरी मिली 12,000 की। पढ़ा लिखा युवा होने के बाद 12,000 की देश में नौकरी मिली साहब। अब उसमें भी ये नियम लागू कर दिया साहब कि मतलब अब आपके भाई साहब यार आपने गलती करी तो आपको 12, 15, 25, 60, 65, 35 तक के चलान काट दिए जाएंगे। साहब जो आदमी 12,000 की नौकरी करेगा वो 25,000 का, 15,000 का, 20,000 का कहाँ तक चलान भरेगा साहब। मालिक 3 महीने घर बैठने के बाद, शादी हो गई है, बीवी बच्चे, बूढ़े माँ बाप है, ठीक है, किसी रईस बाप का बेटा ड्राइवरी नहीं करेगा साहब। देश का कोई भी किसी रईस बिगड़े बाप की औलाद नहीं ड्राइवरी करेगी, किसी मजदूर का ही करेगा, किसी किसान का ही करेगा। बहन शादी के लिए 20 साल 22 साल की होगी। सरकार यदि ऐसे ही आप बेरहम करेंगे तो इस देश में तो मुझे लग रही है कि अंधेर नगरी अनबूझ राजा, टके सिर बाजी टके सिर खाजा, ये तो वो वाली बात होगी सर कि गधों ने ना मिलके एक जंगल में बंदर को राजा बना दिया, और बंदर कभी इस डाल तक उस डाल पर, उस डाल तक इस डाल पर, इस डाल तक उस डाल पर कूद काद कर रहा। जब पब्लिक ने पूछा भाई कुछ काम धाम हो रहा है तो गधे बोले कि बेटे विकास में कोई काम में कोई कमी है ना, भाग दौड़ तो पूरी हो रही है। तो मालिक हाथ जोड़ के मैं एक बार फिर से निवेदन करूंगा कि कम से कम कमर्शियल वाहन वालों को तो छोड़ दो साहब। कमर्शियल वाहन किसी रईस बाप की औलाद नहीं चलाता, और मैं जानता हूँ देश में कोई भी कमर्शियल वाहन वाला इतना खुश नहीं है जो कि मतलब ऐसी गलतियां करता फिरेगा। शायद नियम की भी कोई सीमा होती है, ये तो अनलिमिटेड कर दिया, 1,000 गुना बढ़ा दिया साहब। 1,000 गुना पगार तो बढ़वा दो, 1,00,000 रुपए सैलरी होगी जब ड्राइवर कोई ये भर पाएगा। क्योंकि बाबूजी महीने में 30 दिन जिस बंदे ने गाड़ी चलानी है, ऐसा कोई सा भी काम बता दो जिस काम में बंदा जो काम करता हो उसमें कहीं ना कहीं दिन में गलती ना करता हो। एक काम बता दो बस कि बेटा ये काम ऐसा है तू गलत बोल रहा है, ये काम ऐसा है जिसमें बंदा कोई भी गलती करता ही नहीं है, चाहे वो ऑफिस का हो, चाहे वो पेट्रोल पंप पे हो, चाहे वो ऑफिस में बैठा हो, चाहे वो गाड़ी चला रहा हो, चाहे किसी भी मंत्री नेता विधायक किसी भी यूनियन का काम बता दो सरकारी या प्राइवेट कि दिन में 1 बार 2 बार गलती ना करता। और हमने तो जहां 1 बार गलती की 25,000 का चलान कट गया बाबूजी, 12,000 रुपए सैलरी है। 28 दिन तक गलतियां बचाते रहे, 29 दिन भी बचा, 30वें दिन पता चला महीने की सैलरी मिलेगी और 25,000 का चलान कट गया बाबूजी। उस दिन मालिक कुछ तो इस देश के गरीब ड्राइवर, बाबूजी गरीब आदमी का ही बेटा कोई ड्राइवरी करता है, मालिक किसने भांग खाई है जो अपने घर तक 2,000 किलोमीटर 2,500 किलोमीटर दूर रोड पे सोएगा। मैं आपको दिखाता हूँ कि देखो हमारा सोने का क्या होता है। ये सर देख रहे हो ना, ये हमारे केबिन है और इसी केबिन में हम लोग लेटते हैं, इसी में खाना, ये कपड़े, ये अंडरवियर है, ये रहा गमछा। सर यही हमारा परिवार है और यही हमारी रोजी रोटी है साहब। इस केबिन के अंदर बंदा ढंग तक करवट नहीं बदल सकता। किसी रईस बाप का बेटा इस केबिन में सोएगा? हाँ जी सर, इस केबिन के अंदर किसी रईस बाप का बेटा नहीं सोएगा साहब। सोएगा तो किसी गरीब का ही सोएगा ना मालिक है। अब आप ये बताओ जिस बंदे को 12,000 सैलरी मिलती हो उसका 25,000 का चलान कट जाए
मैं देश के मेरे देश का जो सुप्रीम कोर्ट है उनके जो जज हैं मैं उनसे भी निवेदन करूंगा कि सर इस कानून को लागू मत होने दो। कितने गरीब मरेंगे साहब, तीन मेरे पास लाइसेंस अभी रखा है, 3 महीने का मेरा लाइसेंस सस्पेंड कर दिया साहब, मैं 3 महीने गाड़ी नहीं चलाई, अब 4th महीने में गाड़ी मिली तो ये कानून लागू कर दिया। साहब गरीब आदमी जाए तो जाए कहाँ, माँ बाप को क्या खिलाएं, अपने परिवार को क्या खिलाएं, कहीं रोजगार तो दो, पहले 1 लाख की नौकरियां तो दो, तब तो बाबूजी ये 25,000 का चलाने भी भरते, हमें दिल में दुख नहीं होगा। मैं नहीं, देश का किसी भी गरीब आदमी का कोई भी बंदा, देखो तीसरी पीढ़ी हर आदमी की बिगड़ती है साहब, हमारे ही बाप दादे पैसे वाले थे, वक्त किसी का पता नहीं होता कि कौन मजदूरी करेगा। जो लोग जो अफसर लोग जो लोग जो इस चीज को करवा रहे हैं उनसे एक बार हाथ जोड़ के कहूंगा कि साहब जरूरी नहीं है आपके भी परिवार में कभी आपका बेटा नहीं आपकी पोस्ट ले सकता, आपका पोता नहीं, उसके बाद तो आएगा ना कोई मजदूरी करने। साहब जरूरी नहीं है कि डॉक्टर का बेटा डॉक्टर ही बनेगा, नीचे भी आता है साहब। तो सर, और मैं देश के सभी पुलिस वालों से हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा कि सर आप कम से कम बंदे की हैसियत देख के चालान करें, ये सरकार है साहब जो मर्जी करेगी, आप अपने दिल में थोड़ा रहम दया हो तो किसी गरीब आदमी को ना सताएं। देखो गरीब की दुआ बहुत बद्दुआ बहुत बुरी लगती है साहब, गरीब आदमी बहुत बुरी बद्दुआ, कुछ कह तो नहीं सकता है क्योंकि सरकार अब ऐसी आ गई है कि बेचारा कहेगा तो कहेगा क्या। ठीक है जी, आप लोग पढ़े लिखे हैं सर, आप नेता मंत्री तो है नहीं, आप अनपढ़ आदमी तो है नहीं, आपको पढ़े लिखे हैं, ये देश में सारे नेता मंत्री अनपढ़ है, क्योंकि पढ़ा लिखा कोई नेता यदि देश का नेता होता तो ये चीज लागू नहीं होने देता कि भाई देश में पहले ये तो देखो सर, GST नोटबंदी बेरोजगारी 25-25 दिन गाड़ियां खड़ी रहती हैं साहब, 25-25 दिन भाड़े नहीं मिलते, गाड़ियों किस्त निकालना भारी पड़ रही है सर, और उसके बाद में अब देश के अंदर ये नियम और लागू कर दिया सर, क्या ये मतलब ट्रांसपोर्ट लाइन में पैसा सबसे ज्यादा दिख रहा है क्या, इससे ही अपने देश की DGP बढ़ जाएगी क्या। मैं तो बस देखो सर एक युवा हूँ, युवा के नाते कह रहा हूँ, ठीक है जी भाजी मजदूरी कर लूंगा कोई दूसरा काम कर लूंगा साहब, 3 महीने जहाँ दूसरा काम करा वो काम फिर कर लूंगा, भाई परिवार तो पालना ही है, और मैं नहीं देश का इतना कितना गरीब बेरोजगार रोज जिनका चलान कटेगा 12,000-15,000 जिनकी सैलरी, 15,000 तक किसी की ज्यादा सैलरी नहीं साहब, और आपको मैंने दिखा दिया हमारा सोने का और बैठने का कैसा है। मालिक कुछ तो रहम करो, कुछ तो रहम करो हे अन्नदाता, ये तो अंग्रेज जो 1947 में ना जो अंग्रेजों का लगान वसूला जाता था ना उससे भी कई गुना ज्यादा है गरीबों के साथ, क्योंकि गरीब का ही बेटा गाड़ी चलाएगा ट्रक चलाएगा, अमीर का तो चलाएगा नहीं भाऊजी, जो भी चलाएगा वो गरीब का ही बेटा चलाएगा, अमीर का बेटा चलाएगा नहीं। ये तो 1947 से भी ज्यादा टैक्स वसूलने वाली बात हो गई जो अंग्रेज वसूलते थे, और काम ईस्ट इंडिया कंपनी जो करवाती थी ना उससे भी कई लोग गुना ज्यादा हो गया। कोई भी बेचारा ओला उबर चलाने वाला ड्राइवर से पूछ लो 18 घंटे ड्यूटी करने के बाद 400 रुपये नहीं बचते साहब। मैं ओला उबर नहीं चला रहा, मैंने तो छोड़ दी, पर मैं आपको बता रहा हूँ कि साहब ओला उबर चलाने के बाद ना 18 घंटे काम करने के बाद भी बंदे को 500 रुपये नहीं बचते, और 500 जिसको बचेंगे नहीं, और वो सिटी में कहीं ना कहीं गलती करेगा भाऊ जी उसके 12,000-15,000 चलान कट जाएगा, कहाँ तक भरेगा। कम से कम कुछ तो रहम करो मालिक, आप ठीक है आप ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं माननीय नितिन गडकरी साहब, हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी हैं और अपने अमित शाह जी हैं, सर कम से कम जनता की तरफ तो ध्यान दो, शायद जनता ने ना आपको दिल तक चुन के भेजा था सांसद में, दिल तक चुन के कि मतलब कोई हमारे देश के अच्छे से अच्छे मतलब वो मिलेंगे, लेकिन सर नेता, लेकिन आपने तो सर जी गरीब आदमियों का बिल्कुल, जैसे वो मैंने एक मर्द फिल्म देखी थी उसमें ना गरीबों का पेंशन तक उसे सरंग था ना मरने के बाद खून खींचते थे वो,
सर आपके यहाँ तो खून खींचने में तो ही बेहतर है। आप 25,000 का चलान, 12,000 की नौकरी, रोटी का दिखाएगा, खेत बेच के भी नहीं गाड़ी चला पाएगा साहब, या कोई मतलब जिसकी गाड़ियां वो भी जिसकी 40,000 की किस्त, 35,000 के भाड़े नहीं मिल रहे, 25,000 का चलान और हो जाए बाबूजी क्या करेगा वो। जैन दोस्तों ये तो मेरी बात अच्छी लगे तो पूरे देश में शेयर करें और कमेंट करें, नहीं तो भाई जिसको जैसा लगता है, अंधेर नगरी अनबूझ राजा, टके सिर भाजी टके सिर खाजा। जी हाँ गुरु प्यारे, मोदी सरकार दी नीतियां उत्ते अक्सर सवाल खड़े हुंदे आए ने, पर फिर भी कुछ मोदी भगत अजिहे ने जो मोदी मोदी करदियां नहीं थकदे। अजिहियां ही घटिया नीतियां नूं वेखदिया होया साबका प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने भी लाइव होके मोदी दीआं नीतियां नूं साफ तौर दे उत्ते गलत ठहराया सी ते साफ कर दिता सी कि क्यों भारत दी हालत दिन प्रतिदिन खराब हुंदी जा रही है, क्यों GDP दर डिगदी जा रही है भारत दी। ਹੁਣ ਵੇਖਣਾ ਇਹ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਹੋਰ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੀ ਤਰਾਸਦੀਆਂ ਝੇਲਦਾ ਹੈ ਤੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿੰਨਾ ਕੀ ਵੱਡਾ ਆਰਥਿਕ ਸੰਕਟ ਆਉਣ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਇਸ ਮਸਲੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਸੋਚਦੇ, ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਨੀਚੇ ਕਮੈਂਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਣਾ। ਵੀਡੀਓ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਲਾਈਕ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹਰ ਗਤੀਵਿਧੀ, ਸੱਤਾ ਅਤੇ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਹਰ ਖਬਰ ਵਾਸਤੇ ਹੁਣੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਅਖੰਡ ਬਾਣੀ ਤੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨਸ ਵਾਸਤੇ ਬੈਲ ਨੂੰ ਰਿੰਗ ਕਰੋ।